बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि मेरे प्यारे भाई सब खैरियत से होंगे। तो शहबाज ऑटोज़ प्लेटफार्म से आपसे मैं मुखातिब हूँ। आज मैं अपने प्यारे भाइयों के लिए लेके आया था होंडा CT100 का फ्रंट लाइट, इटलस होंडा का जेन्युइन, ठीक है, कंप्लीट लाइट है ये होंडा CT100 बाइक की, इटलस होंडा की जेन्युइन, ठीक है। ये मैं अपने भाइयों को चेक करा दूँ। इसके ऊपर ये बॉक्स के ऊपर स्क्रैच का निज़ाम दिया गया है और जो है आप स्क्रैच करके वेरीफाई कर सकते हैं कि ये प्रोडक्ट होंडा का ओरिजिनल है कि नहीं है, ठीक है। होंडा CT100 की ये फ्रंट लाइट है, इटलस होंडा की जेन्युइन। काफ़ी शौकीन हजरात ने अपने होंडा नए मॉडल प्रेडर के ऊपर भी इंस्टॉल की हुई है और यामा YBR पे आपने तो पहले ही देखी होगी कि यामा YBR पे भी ये का इंस्टॉल है, उन्होंने की हुई है। बहुत ही शानदार लाइट है होंडा CT100 की। और इसकी बैक वाली जो केस होता है वो जेन्युइन ही आता है, लेकिन वो भी हमारे पास एक क्वालिटी में अवेलेबल है, ठीक है। तो मैं ये चेक करा दूँ अपने भाइयों को। इसके ऊपर ये आप देख सकते हैं स्टैम्प होंडा की मौजूद है। ये देखें होल्डर भी साथ में है और ये साथ में इन्होंने एक छोटी सी लाइट डिम वाली भी रखी हुई है अंदर ही, और ये यहाँ पे भी स्टैम्प मौजूद है। और गिलास के ऊपर इन्होंने जो है ना पहले ही रैपर लगाया हुआ है ताकि जो है गिलास के ऊपर किसी तरह का स्क्रैच वगैरह ना आए शिपिंग के टाइम, ठीक है। ये अंदर चेक कर सकते हैं आप, इसका बल्ब भी और इसका छोटा वो बल्ब जो है वो भी, ठीक है। होंडा CD70 बाइक में भी काफ़ी सारे लोगों ने ये लगाई हुई है, होंडा 125 में भी लगाई हुई है, होंडा राइडर बाइक में भी, और काफ़ी शौकीन हज़रात जो हैं 125 में ये अल्ट्रेशन करके ये इंस्टॉल कर रहे हैं अपनी बाइक में। तो ये ऑल ओवर पाकिस्तान अब हमारे पास इसकी कैश ऑन डिलीवरी की सहूलत भी मौजूद है। आप पाकिस्तान के किसी भी कोने से हिस्से में बैठ के आप ये हमसे परचेज़ कर सकते हैं। और दूसरा, इसके अलावा इसकी बैक हांडी भी हमारे पास अवेलेबल है। और इसके अलावा भी होंडा CT100 के जेन्युइन पार्ट्स अवेलेबल है, जिसमें हमारे पास इनके फ्यूल टैंक सेट और दूसरा टापा वगैरह सेट भी मौजूद है और दूसरे इंजन के पार्ट्स भी अवेलेबल हैं। तो आप परचेज़ करने के लिए हमारे WhatsApp नंबर के ऊपर भी रब्ता कर सकते हैं और दूसरा हमारी वेबसाइट के ऊपर भी विज़िट करके आप हमसे परचेज़ कर सकते हैं। किसी भी तरह का इटलस होंडा का जेन्युइन पार्ट्स देखने के लिए या आप परचेज़ करने के लिए आप हमारे WhatsApp नंबर के ऊपर रब्ता करके भी देख सकते हैं, परचेज़ भी कर सकते हैं। और दूसरा, ऑर्डर प्लेस आप हमारी वेबसाइट के ऊपर भी कर सकते हैं। कैश ऑन डिलीवरी में जो है हम डिलीवरी के चार्जेस जो हैं वो एडवांस लेते हैं, बाकी पेमेंट हमारी कैश ऑन डिलीवरी होती है, ठीक है। और 100% इटलस होंडा की ये जेन्युइन लाइट है। ऑल ओवर पाकिस्तान हमारी कैश ऑन डिलीवरी की सहूलत मौजूद है। दूसरा, इटलस होंडा के जेन्युइन पार्ट देखने के लिए आप हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना न भूलिएगा। शुक्रिया।